रंगों की होली भावनाओं की कहानी बसंत की बयार चल रही थी और होली का रंग हर गली में बिखरने लगा था। पूरा शहर गुलाल और खुशबुओं से महक रहा था। लेकिन एक कोने में खड़ा आरव इस रंग और उत्सव से दूर था। उसके चेहरे पर एक गहरी उदासी थी, जैसे उसके जीवन से खुशियों के सारे रंग उड़ चुके हो। आरव को होली बचपन से बहुत पसंद थी, क्योंकि इस दिन वह अपनी मां के हाथ से बने गुजिया खाता, पिता के साथ रंगों में भीग जाता और दोस्तों के साथ मस्ती करता था। लेकिन इस बार की होली अलग थी। बीते साल एक दुर्घटना में उसने अपने माता पिता को खो दिया था। तब से उसके जीवन से सारे रंग जैसे गायब हो गए थे। उसके दोस्त, मोहल्ले के लोग, सबने उसे बुलाने की कोशिश की, लेकिन आरव का मन नहीं हुआ। वह बस अपनी बालकनी से नीचे रंगों से सराबोर लोगों को देखता रहा। तभी अचानक एक लड़की उसकी ओर बढ़ी। वह थी मीरा, उसकी बचपन की सहेली। मीरा ने प्यार से कहा, क्या तुम सोचते हो कि दुख तुम्हें इन रंगों से दूर रख सकते हैं? आरव चुप रहा। मीरा ने आगे कहा, तुम्हारे माता पिता जहां भी होंगे, वो तुम्हें इस तरह अकेला देखकर खुश नहीं होंगे। होली का मतलब सिर्फ रंग नहीं, ये उन यादों को संजोने का दिन भी है जो हमें अपनों से जोड़ती है। यह सुनकर आरव की आंखें भर आईं। मीरा ने उसके गालों पर हल्का सा गुलाल लगाया और कहा, कुछ रंग अपने माता पिता की याद में भी लगा लो, शायद वो भी तुम्हें मुस्कुराते हुए देखना चाहे। आरव की आंखों से आंसू छलक पड़े। पहली बार उसे लगा कि वह सच में अकेला नहीं है। वह नीचे उतरा, अपने दोस्तों के पास गया और पहली बार मुस्कुराया। उसने अपने गालों पर गुलाल लगाया और कहा, ये रंग मेरे माता पिता की यादों के हैं और ये होली उनके नाम। उस दिन रंगों ने आरव के दिल से उदासी के अंधकार को मिटा दिया। उसने जाना कि कुछ लोग भले ही चले जाते हैं, लेकिन उनकी यादें हमेशा हमारे साथ रहती हैं। ठीक वैसे ही जैसे होली के रंग हमेशा हमारी जिंदगी में खुशियां भरते हैं। उस साल की होली आरव के लिए सिर्फ एक त्योहार नहीं थी, बल्कि एक नई शुरुआत थी, रंगों की, खुशियों की और जिंदगी को फिर से जीने की।